नमस्कार, मेरे चैनल का नाम है योगा विद मधुबाला शर्मा। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बहुत अच्छे होंगे। देखिए, आज हम आपको बता रहे हैं कि सर्दी से कैसे बचना है। सर्दी में आपको अपने आप को कैसे सेफ रखना है। ठीक है, आजकल एक वायरस और आ गया है, धीरे धीरे आपको पता चल जाएगा। सर्दी जुकाम लंबा हो तो बीमारियों की कमी नहीं है। ठीक है ना, खांसी ज्यादा दिन तक नहीं रहनी चाहिए, जुकाम ज्यादा दिन तक नहीं रहना चाहिए। ठीक है, अगर ऐसा है तो चेकअप करा लें। वैसे अगर आप योगा करेंगे तो आपको सर्दी जुकाम होने वाला नहीं है। ठीक है, लेकिन कपड़े अच्छी तरह पहन के रखिए। और अपने आप को गर्म कैसे रख सकते हैं? योग करके। योग ऐसा है कि 1 घंटा आपने आसन कर लिए तो आपका ब्लड का जो फ्लो है वो तेज हो जाएगा, गर्म हो जाएगा। 1 घंटे जब करेंगे ना तो शरीर इतना हल्का हो जाएगा मत पूछिए, नहीं तो हैवीनेस रहती है ना। इसीलिए आपको बता रही हूं कि इस सर्दी में आपको करने होंगे 5 प्राणायाम, अगर आप बीमारी से बचना चाहते हैं तो। ठीक है, अगर आप नहीं चाहते कि लंग्स इन्फेक्शन हो, लंग्स में कोई प्रॉब्लम हो, ठीक है, सांस की बीमारी। पहले क्या हुआ था, कोरोना में क्या हुआ था, सांस ही तो नहीं आ रहा था लोगों को। उससे क्या हो रहा था, फेफड़ों में ऑक्सीजन ही नहीं पहुंच रही थी, है ना। तो यही बात है, आपके जो लंग्स हैं उनमें पूरी मात्रा में ऑक्सीजन पहुंचे। ठीक है, ब्रेन आपका सही काम करे, पेट आपका सही काम करे, गट आपका हेल्दी हो, जो आपका गट है वो हेल्दी रहे और आपको कोई बीमारी छुए ना। तो उसके लिए आपको बता रहे 5 प्राणायाम। ठीक है, पहला प्राणायाम बताओ कौन सा है? पहला प्राणायाम मेरा फेवरेट प्राणायाम है। क्या नाम है उसका नाम है अनुलोम विलोम। आप कहीं बैठ जाइए, कंफर्ट होके बैठ जाइए, जैसे आपको कंफर्ट लगे। आपको चौकड़ी नहीं लग रही है तो मत लगाइए, घुटने नहीं मुड़ रहे हैं तो कोई बात नहीं है। बेड पे बैठना है, नीचे बैठना है, कुर्सी पे बैठना है, सोफे पे बैठना है, कहीं भी बैठिए, पर शुरुआत कीजिए। आप सुबह सुबह नहीं कर रहे कोई बात नहीं, दिन में कर लीजिए। ठीक है, कई प्राणायाम तो ऐसे हैं भरे पेट भी कर सकते हैं, बस एक कपालभाति है जिसको आप नहीं कर सकते। ठीक है, तो आपको पेट खाली होगा तभी कपालभाति होगी, नहीं तो नहीं होगी, नहीं तो उससे प्रॉब्लम बढ़ जाएंगे। देखिए, सही करना बहुत जरूरी है, इसीलिए किसी की गाइडेंस में ही करना चाहिए। अगर आसपास में योगा सेंटर है तो वहां पे करें, और नहीं तो फिर अब ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं, नहीं तो वीडियो देखिए, वीडियो लगाइए और करिए। मैं तो इतनी सिंपल और सरल भाषा में सिखाती हूँ, कहीं पे चांस ही नहीं है कि भाई आपको पढ़ के कहीं नहीं बता रही हूँ, कहीं से कुछ नहीं कर रही हूँ, बिना किताब बिना किसी चीज के आपको बता रही हूँ। क्यों? क्योंकि मेरे को 38 साल तो मैंने बच्चों को योग सिखाया है केंद्रीय विद्यालय के अंदर। ठीक है ना, समझ रहे हो? तो उसी भाषा में आपको समझाती हूँ, मुझे वही आदत है, बिल्कुल सादा सिंपल तरीके से रहने की भी और सिखाने की भी और बात करने की भी। आप देखते ही हैं मेरे बोलने का तरीका, बात करने का तरीका। ठीक है ना, तो आपको बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल सही तरीके से। देखिए, आपने गलत किया तो कोई फायदा नहीं होगा और नुकसान हो जाएगा, इसलिए करना है तो सही तरीके से करिए, जैसे मैं आपको बता रही हूँ आप वैसे करिए। ठीक है, देखिए क्या करना है, बैठिए, आराम से बैठ जाइए, पहले स्थिर होकर बैठ जाइए। बेशक पैर फैला लीजिए, बेशक चौकड़ी लगा लीजिए, बेशक वज्रासन में बैठ जाइए, ये आपके ऊपर है, आपको किस चीज में आराम मिलता है। क्यों? हमको एक तो स्पाइन सीधी रखनी पड़ेगी, कमर, और एक हमको जो उस पर ध्यान देना पड़ेगा, फोकस करना पड़ेगा जो हम कर रहे हैं। अगर हम सांसों की क्रिया कर रहे हैं तो उस पर हमें फोकस करना पड़ेगा। ठीक है ना, जैसे अनुलोम विलोम है, करिए, मेरे साथ ही करिए थोड़ी देर। ठीक है, चलिए स्टार्ट। इसमें क्या करना है, इसमें देखना है हमें कौन सा स्वर चल रहा है, अगर वो भी नहीं हो रहा है तो वो भी छोड़ो। कैसे करना है, राइट साइड से नोस्ट्रल क्लोज कर लीजिए और लेफ्ट साइड से भरना शुरू कर दीजिए।
सांस धीरे धीरे भरिए और सांस जो है हमारा ये है ब्रह्मरंध्र, इस तक जाना चाहिए। फिर नोस्ट्रल क्लोज, फिर हमें राइट साइड से उसको धीरे धीरे रिलीज करना है। ठीक है, आंखें बंद करके करेंगे तो फोकस और अच्छी तरह होगा। ठीक है ना, आंखें खोल के भी कर सकते हैं और बंद करके भी कर सकते हैं। बंद करके करेंगे तो बहुत बढ़िया रिजल्ट आएगा। ठीक है, देखिए कैसे करना है। सांस को पूरा खींचिए और सांस को छोड़िए और पूरा ध्यान आपका सांसों के ऊपर होना चाहिए। ये था हमारा अनुलोम विलोम। ठीक है, ये हमारे ब्रेन के सेल्स को डेवलप करता है ना, जो हमारे सेल डेड हो गए हैं उनको दोबारा एक्टिवेट करता है। ठीक है, पूरी मात्रा में ऑक्सीजन पहुंचे ताकि हमारा ब्रेन ठीक से काम कर सके। और सबसे बढ़िया है ये हमारी, देखिए अस्थमा की प्रॉब्लम ठीक होती है, साइनस की प्रॉब्लम ठीक होती है, हड्डी बढ़ जाए नाक की तो उसको ठीक करता है। ठीक है, लंग्स को भर लेता है ऑक्सीजन से। दूसरा प्राणायाम, सेकंड प्राणायाम कौन सा है आपका? कपालभाति। क्या नाम है उसका? कपालभाति। कपालभाति में क्या करना है? सांसों को फेंकना है। फोकस आपको फोकस किस पे रखना है? फेंक लेते, लेना नहीं है, छोड़ना है बस। कैसे? देखिए, पेट आपको चेक करने के लिए हाथ रख लीजिए पेट पे, नहीं तो कोई जरूरत नहीं है। ऐसे ज्ञान मुद्रा बनाइए, थाइस पे रखिए, कमर आपकी सीधी होनी चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है विशेष। ठीक है, पेट आपका खाली रहना चाहिए, ये दो बातें आपको विशेष ध्यान रखनी है। आंखें बंद रखें, खुली रखें, ये आपके ऊपर है। देखिए ध्यान से, फेंकना है। कैसे? ऐसे करना है। जब एक बार शुरू कर देंगे ना तो आंख खोलने के लिए मन नहीं करेगा, और मन करेगा करते रहो। ठीक है, उसके बाद तीसरा प्राणायाम कौन सा है बताइए? तीसरा है हमारा भ्रामरी। कौन सा है? तीसरा भ्रामरी। भ्रामरी कैसे करेंगे? अंगूठों को लगाइए कानों पे, पहली उंगली माथे पे, दूसरी तीसरी आंखों पे। इसको 3 बार करेंगे, कम से कम 3 से 5 बार तक करेंगे। ठीक है, कपालभाति को कम से कम भी 50 बार करेंगे, 50 बार से लेके और 200 बार तक करेंगे। और अनुलोम विलोम को 50 टाइम से लेके 200 टाइम तक करेंगे काउंटिंग के हिसाब से, और वैसे नहीं तो 5-5 मिनट तो कम से कम करेंगे। ठीक है, इसके बाद आ जाते हैं, चौथा है हमारा कौन सा? भस्त्रिका। क्या नाम है? भस्त्रिका। क्या करना है? हाथ ऊपर जाएंगे तो सांस भरना है, हाथ नीचे आएंगे तो सांस छोड़ना है। देखिए, इसमें आपको क्या ध्यान रखना है? जो हाई बीपी के मरीज हैं उनको ज्यादा तेज नहीं करना है और उनको रोकना नहीं है। कुंभक क्रिया में कभी करें तो इस बात का विशेष ध्यान रखें, कुंभक क्रिया कभी करें तो उसको रोकना नहीं है। ये हाई बीपी वालों के लिए स्पेशल इंस्ट्रक्शंस है।
ठीक है। चलिए, ये हो गया हमारा चौथा भस्त्रिका प्राणायाम। ये हमारी लंग्स को भर देगा, जो आजकल वायरस आया हुआ है ना, उसको खत्म कर देगा। किस चीज से? ऑक्सीजन भर देगा, ना जुकाम रहेगा, ना खांसी रहेगी, लंग्स क्लियर रहेंगे, है ना, और सांस अच्छे से ले पाएंगे हम। ठीक है, तो ये था चौथा। अब पांचवा है हमारा उद्गीत। क्या नाम है? उद्गीत। उसको कैसे करते हैं? उसमें 3 चीजें, आ उ मा। मा लास्ट में बंद हो जाएगा। ठीक है, आ पे मुंह खोलना है और ऊ पे मुंह पाउच की तरह बनाना है और मा पे बंद हो जाएगा। कैसे? देखिए, ये उद्गीत है। क्या है ये? उद्गीत। ये बहुत अच्छा प्राणायाम है शांति के लिए, मन को शांत रखने के लिए, चिड़चिड़ाहट को दूर कर देता है, टेंशन को दूर कर देता है, डिसीजन मेकर है ये, डिसीजन पावर को बढ़ाता है ये, बहुत ही अच्छा है। फिर दोबारा देखिए कैसे करना है। आ खुला रहेगा मुंह और फिर पाउच की तरह मुंह बनाना है और फिर उसके बाद माँ में मुंह बंद रखना है। कैसे? देखिए, ठीक है। और बढ़िया तरीके से करना हो तो इसकी प्रैक्टिस करिए 21 बार। फिर से देखिए, ये था हमारा उद्गीत। उद्गीत में और ओम उच्चारण में बहुत फर्क है। ठीक है, और लास्ट में हम 5 आसन के बाद करते हैं हम ओम उच्चारण। ब्लड फ्लो को तेज करने के लिए, ब्लड को प्योरीफाई करने के लिए हम करेंगे ओम उच्चारण। कैसे करेंगे? देखिए ध्यान से। फिर दोबारा देखिए कैसे। हाथों की ज्ञान मुद्रा, ओम। इसमें क्या ध्यान रखना है आपको कि ओ छोटा और मा लंबा। ठीक है, पहले सांस भरना है और उसके बाद ओ छोटा और मा लंबा। ओके, चलिए फिर से देखिए एक बार। अगर देखिए वीडियो को कहीं कुछ समझ ना आए तो पूछिए, कमेंट बॉक्स में लिखिए और पूछिए। अगर आप ये 5 प्राणायाम करते हैं और उच्चारण करते हैं, आपको कोई बीमारी छू नहीं सकती। बीमारी आपके आसपास नहीं आएगी, आप कभी परेशान नहीं होंगे। लेकिन रेगुलरिटी, डेली प्रैक्टिस और 20 दिन के बाद तो रिजल्ट आना शुरू होता है किसी भी बीमारी में। अगर आपको क्रोनिक बीमारी है, कोई ज्यादा परेशान करने वाली बीमारी है, ज्यादा बड़ी बीमारी है, मैं बड़ी बीमारी के नाम ले लेके आपको डराना नहीं चाहती, ठीक है ना, तो मैं आपको बता रही हूँ कोई बीमारी ज्यादा है तो उसको 1000 बार करें, अनुलोम विलोम को और कपालभाति को। देखिए वो भी खत्म हो जाएगी। जैसे आपको बताया है वीडियो में वैसे ही करिए। कहीं समझ नहीं आए तो कमेंट बॉक्स में लिखिए और पूछिए। और मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, वीडियो को बार बार देखिए और शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि आपके फ्रेंड्स वगैरह भी सबको फायदा मिले। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।